हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे चैनल में। आज मैं अछवानी का रेसिपी लेके आई हूँ। इसे बनाना बहुत ही आसान है और सबसे बड़ी बात यह है, अगर मैं आपको सर्दी खांसी या बुखार हुआ हो, आप इसे बनाकर पी लीजिए, आपको बहुत ही आराम मिलेगा। ये सर्दी खांसी बुखार में बहुत ही फ़ायदेमंद है और ये टेस्टी भी बहुत लगता है पीने में। एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा फ्रेंड्स। चलिए तो इसे बनाना शुरू करते हैं। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैंने मेवे को रात को ही भिगो दिया था। ये अच्छी तरह से फूल चुका है। आप चाहें तो इसे 4 से 5 घंटे पहले भिगो के रख दीजिए। इसमें मैंने लिया है काजू, बादाम, चिरौंजी, नारियल, छोहाड़ा, लावा। जो जो मेवे आपके पास हैं आप वो ले सकते हैं। और इन सबको हम मिक्सर के जार में डाल देंगे। और इन सबको डालने के बाद इसी में डाल देंगे थोड़ा सा पानी। 1 चम्मच डालेंगे जवाइन। लगभग 1 कटोरी मेवा है, उसके हिसाब से 1 चम्मच जवाइन और 2 इंच अदरक डाल देंगे। और इसको एकदम महीन पीस कर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से एकदम महीन बारीक मैंने पीस कर तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं, इसी तरीके से हमें पीस कर तैयार करना है। कढ़ाई गैस पे चढ़ाने के बाद इसमें डाल देंगे लगभग 2 बड़े चम्मच देसी घी। याद रहे फ्रेंड्स, हमें देसी घी ही डालना है। इसमें तेल और वनस्पति का यूज नहीं करना है, सिर्फ देसी घी ही डालना है। और अब इसमें डाल देंगे लगभग 2 चम्मच भर भर के हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर इसमें हम थोड़ा ज़्यादा ही डालते हैं, ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। और इसे मिलाने के बाद इसी में डाल देंगे पीसे हुए मेवे, जो मैंने पीस कर तैयार किया हुआ है। और इसे अच्छी तरह से मिलाते हुए भूनेंगे। गैस हमारा हाई फ्लेम पे है। और यहाँ पर देखिए 5 से 10 मिनट हो गए हैं। और अब हम गैस को मीडियम फ्लेम पे कर देंगे। इसे खूब अच्छी तरह से चलाते हुए भूनेंगे। लगातार इसे हम चलाते रहेंगे ताकि ये नीचे से जले नहीं। 15 से 20 मिनट लग जाएंगे इसे हमें भूनने में। जितना अच्छा से हम इसे भूनेंगे उतना ही अच्छा इसका टेस्ट आएगा। और यहाँ पर देखिए लगभग हमारा मेवा अच्छी तरह से भून गया है। और इसमें थोड़ा सा घी और हम डाल देंगे, लगभग 2 बड़े चम्मच। और इसे अभी हम और भूनेंगे चलाते हुए। आप सोच रहे होंगे फ्रेंड्स, इसमें घी मैंने बहुत ज़्यादा डाल दिया है, लेकिन घी के बिना इसका स्वाद ही नहीं। और ये देखिए, ये अच्छी तरह से भून गया है, एकदम दानेदार हो गया है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर देखिए ये नारियल कहीं कहीं रह गया है, इसे हम निकाल देंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे लगभग 1.5 गिलास पानी। पानी डालकर इसे अच्छी तरह से मिलाएंगे, खूब अच्छी तरह से मिला देंगे। और अब मैं डाल रही हूँ इसमें गुड़। गुड़ आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं, आपको कितना मीठा पसंद है उसके हिसाब से। हमारे पास तिल और मूंगफली का गुड़ था, वही मैं डाल रही हूँ। अगर मैं आपके पास सादा गुड़ है तो आप डाल सकते हैं। और ये देखिए, ये उबलने लगा है, गुड़ इसी के साथ पिघल जाएगा अच्छी तरह से। गैस को मीडियम फ्लेम पे कर देंगे और इसे 10 मिनट तक पकने देंगे। गुड़ भी पिघल जाएगा और ये हमारा अछवानी भी बनकर तैयार हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए हमारा अछवानी बनकर तैयार हो गया है। इतना ही गाढ़ा हमें रखना है इसे। सूप के जैसा गरम गरम आप इसे पी सकते हैं। ये आपको सर्दी खांसी बुखार में बहुत आराम दिलाएगा। इसे आप पूड़ी पराठा के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा फ्रेंड्स। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। फिर मिलते हैं फ्रेंड्स अपने अगली वीडियो के साथ। तब तक के लिए राधे राधे।